एक कहवा आप लोग जो घरों में बना सकते हो, ये हर्बल टी आपकी, जिंजर थोड़ा सा इतना सा आप ले लें, उसमें 3 सब्ज इलायचियां डाल लें, कार्डमम जिसे कहते हैं, और सफेद जीरा, वाइट क्यूमिन उसमें डालें। चौथे नंबर पे मुलट्ठी डालनी है, और शहद या हनी, ये जो जिसको डायबिटीज नहीं है, जो अफोर्ड कर सकता है, वो भी डाल लें। ये कहवा आप दिन में 1-2 बार वैसे लेने से हल्का सा भी फ्लू हुआ या गला खराब हुआ, और अगर खुदा न खास्ता ज्यादा हो जाए तो ज्यादा ले सकते हैं। आपको दिन में थोड़ा थोड़ा करके इसको पीते रहें, रेस्ट करें, लेकिन उससे पहले अपने जिस्म में पानी की कमी ना होने दें।